टोयोटा टांड्रा 2014 कस्टमर का कंप्लेंट है कि गाड़ी क्रैंक नहीं हो रहा है, इंजन नहीं घूम रहा है। तो अभी देखते हैं कस्टमर का कंप्लेंट और इसको कैसे चेक करेंगे। तो बिल्कुल अभी कोई आवाज़ नहीं आ रहा है, बिल्कुल क्रैंक नहीं हो रहा है, इंजन स्टार्ट नहीं हो रहा है। तो अभी इसको कैसे चेक करते हैं। सबसे पहले स्टार्टर के रिले को देखते हैं। स्टार्टर के रिले के वायरिंग डायग्राम के बारे में बात करते हैं, कैसे इसको आपने आसान तरीके से चेक करना है, इजी तरीके से आपने इसको टेस्ट करना है। तो आपने आना है, सबसे पहले ये कवर के ऊपर लिखा होगा ST रिले। ये देखो, ये ST रिले यहाँ पे लिखा हुआ है, STR लिखा होगा या ST रिले लिखा होगा। तो वो रिले जो है वो स्टार्टर का है। तो सबसे पहले हम डायरेक्ट स्टार्टर को चेक करेंगे कि इसका ये रिले जो है स्टार्टर का है, कि ये रिले में प्रॉब्लम है, इलेक्ट्रिक में प्रॉब्लम है, स्टार्टर में प्रॉब्लम है, या कोई दूसरा इशू है, इंजन ECM में इशू है। तो हम कैसे इसको डायग्नोस करते हैं। सबसे पहले डायरेक्ट इसको निकालते हैं और स्टार्टर को पॉजिटिव देते हैं। तो इसका जो दो पिन आते हैं रिले के, एक इसमें मेन पॉजिटिव आता है और एक डायरेक्ट स्टार्टर के पास जाता है। तो फटाफट हम टेस्टर लगाते हैं पॉजिटिव पे और डायरेक्ट करंट दे देते हैं स्टार्टर के वायर को। ये मेन वायर जो आगे आते हैं उसको, तो हम ये स्टार्टर का जो रिले है, लाइट तो ऑन होते हैं। अभी हम इसको डायरेक्ट पॉजिटिव देते हैं लास्ट पिन को। तो ये वाला जो लास्ट पिन है ये स्टार्टर का है, उसके साथ वाला जो है वो मेन पॉजिटिव है। तो अभी डायरेक्ट इसको हम पॉजिटिव देते हैं। तो सिर्फ स्पार्क आता है, गाड़ी स्टार्ट नहीं होती। स्पार्क आता है लेकिन स्टार्टर वो नहीं घूम रहा है। तो बाकी चीज़ें चेक करने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ से हमने डायग्नोस किया कि इसका स्टार्टर ख़राब है। तो ये इसका रिले है। सिंपल तरीके से मैं यहाँ समझाऊँगा रिले में। तो इसका जो लास्ट वाला पिन है ये स्टार्टर का है, ये सालब में गया। ये पिन जो है ये सालब में गया है, ये वायर डायरेक्ट स्टार्टर में गया है। ये वाला जो है इसमें मेन पॉजिटिव आता है, और बाकी जो दो वायर है वो कंट्रोल होता है BCM से और कंप्यूटर से। तो ये जो लास्ट वाला पिन है इसमें आपने पॉजिटिव देना है। अगर यहाँ से क्रैंक होता है तो आपने अगला स्टेप चेक करना होता है। इसमें जो पुराना मॉडल आता है इसके लिए इंटेक खोलना चाहिए, लेकिन ये सेम लैंड क्रूज़र का इंजन है। इसका जो पैसेंजर साइड टायर है उसको खोल के यहाँ से इसका स्टार्टर का लोकेशन है, आपने ये हॉट शील्ड जो है इसको खोलना है, इसके कुछ बोल्ट है इसको खोलना है और नीचे से ये बिल्कुल आराम से निकलना है, निकलेगा। आपको कोई मैनिफोल्ड खोलने की ज़रूरत नहीं है, एक एग्जॉस्ट मैनिफोल्ड, आपने सिर्फ ये बोल्ट खोलने हैं। और स्टार्टर का जो स्विच है उसको आपने खोलना है। जब आप स्टार्टर को खोलेंगे तो ये इसका स्टार्टर रहा, स्टार्टर को निकाल दिया। तो इसमें इशू क्या हुआ, इसके जो ये वाला बुश है ये टूट गया था। ये टूटने के बाद इसको कार्बन के साथ टच हो गया, कार्बन का वायर है ये टच हो गया, ब्लैक की तरह इसको टच कर। तो ये बुश इसका निकल गया था, टूट गया था। ये हमारे पास दूसरा स्टार्टर है। तो लगाने से पहले हम इसका ये स्विच खोलेंगे, ये स्विच खोलेंगे, फिर इसमें जगह बहुत कम होती है, ये अंदर घुसता नहीं है। तो नीचे से इसको खोल के इसको घुसाएंगे, उसके बाद स्विच को लगाएंगे। अगर आप ये नहीं कर सकते तो आपने मैनिफोल्ड लाजम खोलना है। तो ये स्टार्टर को हमने ये स्विच को लगाया, स्टार्टर को घुसाने के बाद ये स्विच को लगाया। अगर आप ऐसा नहीं कर सकते तो आपको मैनिफोल्ड खोलना पड़ेगा। तो इसका आसान तरीका है, आसानी से निकल जाता है। लेकिन ये स्विच को आपने डिस्कनेक्ट करना है। ये दो स्क्रू है और एक मेन वायर का स्क्रू है। जब आप सल्फ को खोलेंगे तो स्विच को आपने निकालना है। उसके बाद ये आराम से अंदर
इसमें घुस जाएगा। तो अभी गाड़ी स्टार्ट है बिल्कुल। इसका आसान तरीका यही है, इसका जो सोलोनाइड स्विच है अपने उसको खोलना है, सल्फ को खोलने के बाद स्विच को खोलना है और नीचे से सल्फ को निकालना है। अब वही से तरीका लगाने में भी कर सकता है।